मूना खुश होकर घास चर रहा था। फिर एक शेर मूना को खाने आया, जिससे मूना भागने लगा और शेर उसका पीछा करने लगा। फिर मूना की मां ने उसे देखा और मूना को बचाने के लिए दौड़ी और शेर के पास चली गई। फिर एक और शेर आ गया। मूना की मां एक शेर को मार देती है। दूसरा शेर मूना की मां को फेंक देता है। फिर भी मूना की मां हार नहीं मानती, जमकर लड़ती है और उस शेर को भगा देती है। यह क्या? अब तक हमने इस मां के लिए एक भी लायक नहीं दिया।